मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक छोटा सा खड्डा करता हूँ इसकी मदद से, बस और बस। ऑलराइट गाइस, अब वैक्यूम क्लीनर को ऑन करते हैं और फिर देखते हैं कि क्या होता है। ऑलराइट, तैयार है? हाँ, गिर तो नहीं जाऊंगा। हाँ, मैं ना, विश्वास रख, मुझ पे नहीं तो साइंस पे रख। ऑलराइट गाइस, 1 2 3।